बुध से जुमा के दौरान बेशतर सियाती मकामात पर मौसम सर्द, जबकि शाम और रात के औकात में शदीद सर्द और मतला बरालूद रहेगा। हफ्ता और इतवार के रोज़ चित्राल, कालाम, मालम, जब्बा, दीर, दरोश, नारान, कागान, गिलगित, हुंजा, स्कर्दू, मुजफ्फराबाद, वादी नीलम और मरी गलियात में चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। आइंदा 3 रोज़ के दौरान ज़ियारत और गिरदनवा में मौसम सर्द और मतला जुज़विया बरालूद रहेगा, जबकि हफ्ता और इतवार के रोज़ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है।